अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं। ये रोको 22 मॉडल आया, ऑयल चेंज करवाना है। इसका ऑयल चेंज करेंगे। इसके पहले इंजन को अच्छी तरह से हम क्लीन करेंगे। ये 46,000 किलोमीटर चला हुआ है। इसका एयर फिल्टर निकाल के इसका एयर सिलेंडर को अच्छी तरह से हम साफ़ करेंगे। ठीक है, साफ़ करने के बाद इसका हम ऑयल ड्रेन करेंगे सारा। इसका ऑयल अच्छी तरह से ऑयल ड्रेन करके अब हम इसका ऑयल फ़िल्टर खोलेंगे। ऑयल फ़िल्टर हम इसको जेन्युइन लगाएंगे, टोयोटा डेंसो का ओरिजिनल फ़िल्टर है। ठीक है, इसको अच्छी तरह से ऑयल ड्रेन करके अब हम इसका ऑयल फ़िल्टर खोलेंगे। ये इसका ऑयल फ़िल्टर है। इसको ऑयल फ़िल्टर जब हम इसका ऑयल फ़िल्टर खोलते हैं ना, तो नीचे सारा गाटर में इसका ऑयल जमा हो जाता है, क्योंकि ऊपर से फ़िल्टर खुलता है, नीचे सारा ऑयल आ जाता है। तो इसको अच्छी तरह इसकी हम गाटरी भी साफ़ करेंगे। गाटरी साफ़ करके अब फिर हम इसको ओरिजिनल टोयोटा डेंसो का ऑयल फ़िल्टर लगाएंगे। इसका ऑयल फ़िल्टर है, टोयोटा डेंसो का ओरिजिनल फ़िल्टर है, इसको लगाएंगे। अच्छी तरह से टाइट करके इसकी गाड़ी वगैरह साफ़ करें। गाड़ी साफ़ ना करें तो गाड़ी अगर फर्श पे खड़ी हो या कहीं भी खड़ी हो ना, तो नीचे से इसके हल्के हल्के ड्रॉप गिरते हैं। ये इसका एयर फ़िल्टर है, एयर फ़िल्टर लगाएंगे हम इसे अच्छी तरह। ओरिजिनल फ़िल्टर है इसका टोयोटा डेंसो का। अब इसमें हम जो ऑयल यूज़ करेंगे वो ज़िक X5000 15W40 ऑयल है। इसका ग्रेड काफ़ी अच्छा ऑयल है। डीज़ल गाड़ी, डीज़ल के लिए बेहतरीन ऑयल है। 7.5 लीटर इसमें हम ऑयल डालेंगे। 4 लीटर का पैक है इसका। ये आधा लीटर हम इसमें से निकाल लेंगे। ये आधा लीटर हमने निकाल लिया, बाकी 7.5 लीटर हम गाड़ी में डालेंगे। ये गाड़ी ऑयल डाल दिया सारा। अब हम इसका कैबिन फ़िल्टर ओपन करेंगे। एसी फ़िल्टर वो न्यू डालेंगे। ये इसका कैबिन फ़िल्टर में चेंज, काफ़ी गंदा था फ़िल्टर इसका। ये डाल दिया। हम गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करेंगे। ये गाड़ी स्टार्ट की हमने,